मौसम में बदलाव होने से सर्दी खांसी जैसे रोगों का खतरा बढ़ जाता है। इसमें सबसे ज़्यादा परेशान करता है सीने और गले में बलगम का बनना, जो कई समस्याओं का जोखिम बढ़ा सकता है। इसके लिए कई दवाएं हैं, लेकिन आप कुछ घरेलू उपायों के जरिए इससे राहत पा सकते हैं। आइए जानें इसका घरेलू उपाय। तुलसी के पत्ते बलगम को कम करने में कारगर हो सकते हैं। आप या तो ताज़ी तुलसी के पत्ते ले सकते हैं या फिर सूखे पत्ते ले सकते हैं। यदि आप तुलसी के ताज़े पत्तों का उपयोग कर रहे हैं तो आप इसकी 10 ग्राम लें। सूखे तुलसी के पत्तों के रूप में 1 बड़ा चम्मच भी पर्याप्त हो सकता है। इलायची की 1 या 2 कलियों को पानी में डालकर उबाल लें। इसे मीठा करने के लिए इसमें शहद मिलाएं। बलगम और फेफड़ों की अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए तुलसी की यह चाय फायदेमंद हो सकती है। बलगम से जुड़ी समस्या से राहत पाने के लिए आपको लाल या हरे अंगूर का सेवन करना चाहिए। इनमें विटामिन सी पाया जाता है, जो आपके फेफड़ों के स्वास्थ्य के लिए शानदार हो सकते हैं। मेथी के बीज आमतौर पर हर भारतीय रसोई में उपलब्ध होते हैं। मेथी के बीज के रूप में भी जाना जाता है। उनके पास ऐसे यौगिक होते हैं जो बुखार और यहाँ तक कि बलगम को कम करने में मदद कर सकते हैं। मेथी के बीजों का पानी पीने से श्लेष्मा ढीला हो सकता है और आपको इसे अधिक थूकने में मदद मिल सकती है। आपको बस 1 बड़ा चम्मच मेथी दाना लेना है और उसे 500 मिलीलीटर पानी में उबालना है। इसे आधा कर दें और कुछ राहत पाने के लिए नियमित रूप से इसका सेवन करें। सौंफ भी रसोई की एक आम सामग्री है। 1 टेबलस्पून सौंफ को पानी में उबालकर आधा कर लें और गले की खराश और खांसी में आराम करने के लिए इसका सेवन करें। इसमें कोई शक नहीं है कि नट्स में वो सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर के बेहतर कामकाज के लिए जरूरी हैं, लेकिन इनके सेवन से आपको कफ से आराम मिल सकता है। भीगे हुए बादाम खाना आपके फेफड़ों के स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा हो सकता है। आप अलग से चाय बनाने के बजाय इन सभी सामग्रियों को एक साथ मिला भी सकते हैं। उदाहरण के लिए आप मेथी के बीज, तुलसी के पत्ते, इलायची, सौंफ और कुछ शहद या गुड़ से बनी चाय पी सकते हैं, जो बलगम को तोड़ने में मदद कर सकती है।